देखिए जब मशीन है ना इसको चला रहे हैं, आवाज सुन रहे हैं आप, मशीन बहुत ज्यादा आवाजें कर रही है। इन आवाजों की वजह से लोग बहुत परेशान होते और कहते हैं उमर भाई इन आवाजों को किस तरह से खत्म करना है, मैं आपको आज की वीडियो में गाइड कर देता हूँ। सिलाई मशीन इस्तेमाल करने वालों के बहुत ज्यादा कमेंट्स आते हैं कि उमर भाई हम सिलाई मशीनों की आवाजों से बहुत परेशान है, मशीन आवाज बहुत करती है और आवाज और शोर शराबे की वजह से कभी कभार ये डर लगने लगता है कि कहीं मशीन के पुर्जे तो नहीं टूट जाएंगे। अगर आप भी मशीनों की आवाजों की वजह से परेशान हैं और डर रहे घबरा रहे हैं तो कोई परेशानी की बात नहीं, मैं आपको बता दूं किस तरह से आप अपनी मशीनों को बेआवाज कर सकते हैं और आपकी मशीनों की लाइफ बढ़ा सकते हैं। देखिए मशीनों के जो नीचे के पार्ट्स होते हैं ना, ये पार्ट्स, इन पार्ट्स में है चाल, देख रहे हैं आप, ये देख रहे हैं आप, ये देखें, ये चाल आपको नजर आ रही है, कितनी चाल आ रही है, देखें ना आप, ये हिल रहे चाल, ये देखें आप, करीब कर आपको दिखाता हूँ मैं फोकस कर, ये देखें आप, देख रहे हैं आप चाल, ये चाल की वजह से जो है ना, ये देखें आप, मशीनें आवाजें करती है, सिलाई में भी मसला करती है, देख रहे हैं आप, पूरे पुर्जे हिल जाते हैं, मशीनें चलती रहती है, तेल सफाई का ख्याल किया नहीं जाता, ऑयलिंग की वजह से पुर्जे कट जाते हैं। अगर आपकी मशीन के पुर्जे कट चुके हैं तो अभी भी कोई परेशानी की बात नहीं, देर अभी भी नहीं हुई, आपने क्या करना है, देखिए टिप आपने उस वक्त अप्लाई करनी है। अगर आपकी मशीन का ये पुर्जा ढीला हुआ है, ये जो स्क्रू लगा हुआ है, नट लगा हुआ है, इसको आपने रेंज पाने की मदद से या चाबी की मदद से सबसे पहले करना है ढीला, इसको लूज कर दिया हमने। इसके बाद ये वाला जो नट दिया हुआ है ना, देखिए ये वाला, इसको हमने हल्का हल्का टाइट किया, ओवर टाइट नहीं करना, जहाँ लॉक हो जाए हल्का सा ढीला करना है और देखना है ये, हाँ इसमें हल्की सी चाल लेनी चाहिए, इसको हमने टाइट कर दिया और ये टामी से या चाबी की मदद से या रेंज पाने की मदद से इसको हमने टाइट कर दिया। और देखें ये अभी अगर मशीन जाम चले आपकी तो उस सूरत में आपने इसको हल्का सा लूज कर देना है, ये देखिए हल्का सा लूज कर दिया हमने इसको, ताकि अगर मशीन जाम चलेगी, भारी हो जाएगी बहुत, तो फिर ये पुर्जा जो है चलने में टूट जाएगा। अब आपने आना है नीचे की तरफ, ये नीचे वाला जो है ना, नीचे वाला, इसको भी आपने लूज कर दिया, ये देखिए आप, इसको भी ढीला कर दिया और ये इस स्क्रू को आपने इधर से, ये देखें, इसको भी टाइट करना है, ओवर टाइट नहीं करना, नॉर्मल टाइट करना है। ये इसको कस दिया और रेंज पाने की मदद से या चाबी की मदद से इसको हमने बिल्कुल टाइट कर देना है, ये देखें हम, इसको हम बिल्कुल टाइट कर देंगे, लॉक कर देंगे, ये देखिए चाल ख़त्म हो गई। और अब जो है, जो मशीन पहले बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रही थी, अब उसकी आवाज़ में नुमाया कमी आ चुकी है, मशीन की आवाज़ जो है पहले के मुकाबले में काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है, कम हो चुकी है, ये देखें आप। पहले के मुकाबले में देखें आवाज़ में कितना फ़र्क आ चुका है, मसला माशाल्लाह से इस तरह से आपका हल हो जाएगा।